हाय गाइस, देख सकते हो अभी मेरा पंप चालू हो गया। देख सकते हो ये मेरा पंप का पैनल है, चालू हो गया। और एक बात, मेरा पैनल को चालू किस लिए पंप आवाज़ कर रहा है उसको मैं बाद में चेक करने का है, अभी चेक नहीं कर सकता हूँ। और एक बात, प्लीज़ जो लोग थोड़ा लाइक करो, प्लीज़ सब्सक्राइब करो। आपको बताऊँगा क्या क्या इशू है, क्या है नहीं है, आपको सब बताऊँगा। प्लीज़ थोड़ा लाइक करो, प्लीज़ सब्सक्राइब करो दोस्त लोग।